अक्सर मौसम परिवर्तन, टेम्परेचर चेंज, किसी भी महक, मसालों की गंध या किसी भी एलर्जी के कारण हमें अचानक छींकें आने लगती है। उस कंडीशन में हमें क्या करना है? सिंपल 2 रूल फॉलो करने हैं। पहला थंब रूल, हमें एक्यूप्रेशर रिंग लेना है और सभी फिंगर्स पे रेगुलर 5 से 10 मिनट के लिए नियमित रूप से चलाना है। दूसरा हमें करना ये है, हमें लेफ्ट हैंड लेना है और लेफ्ट हैंड में हमें थंब पर रेड कलर लगा के रखना है। ये आप रेड स्केच पेन से 10 से 12 घंटे लगा के रखिए और उसके लगाने से आप पाएंगे कि आपकी छींकों में आराम पड़ रहा है और आपको एलर्जी में भी आराम पड़ रहा है। ऐसी और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें और ये सभी को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।